ये एक ऐसा रॉकेट है जो पूरे 30 साल बाद धरती पर वापस आता है। दरअसल ये बात है 2002 की, जब एक अजीब सी चीज हमारे धरती के ऑर्बिट में घूम रही थी। पहले तो रिसर्चर्स को लगा कि ये कोई एस्ट्रॉइड हो सकता है। जब उन्होंने इसे ध्यान से देखा तब पता चला कि ये सैटर्न 5 का थर्ड स्टेज का हिस्सा है। इसे 1961 में लॉन्च किया गया था और एक छोटी सी कैलकुलेशन की गलती की वजह से ये स्पेस में कहीं खो गया था और पूरे 30 साल बाद वापस से इसे अर्थ के ऑर्बिट में देखा गया था। लेकिन वो गलती क्या थी और ये रॉकेट गया कहाँ था? दरअसल जब सैटर्न 5 का स्टेज 3 शुरू हो रहा था तब इनसे एक छोटी सी गलती हो गई। वो था रॉकेट की स्पीड को एडजस्ट करना। दरअसल नासा वालों को इसे मून के इस तरफ लाना था, लेकिन इसकी स्पीड ज्यादा होने की वजह से ये कुछ इस डायरेक्शन में जा रहा था, जिससे एक्चुअली में इस रॉकेट की स्पीड को स्लो डाउन करके इसे वापस से ट्रैक पर लाना था। लेकिन इसके इंस्ट्रूमेंट यूनिट में एक छोटी सी खराबी होने की वजह से इसने गलत स्पीड बता दी और रॉकेट मून के उस पार चला गया और ये इतना दूर चला गया कि ये सन का ऑर्बिट करने लगा और इससे वापस से धरती के ऑर्बिट में आने के लिए लगभग 30 साल लगे। लेकिन फिजिक्स की दुनिया में वो कहते हैं ना, चाहे तुम कितना भी दूर जाओ वापस घर तो आना ही है।